वेलकम बैक फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आई होप यू ऑल आर वेल एंड डूइंग ग्रेट। दोस्तों, ए फैमिली के लेटर्स के साउंड्स को हमने सीख लिया है और उनसे बनने वाले एग्जाम्पल्स को भी हमने रीड करना सीख लिया है। दोस्तों, आज हमारा इंग्लिश का 8th डे है, 8वां दिन है और आज हम सीखने वाले हैं ई फैमिली के लेटर्स के साउंड्स को। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। दोस्तों, आज हम जिन लेटर्स के साउंड्स को सीखने वाले हैं वो हैं ई टी, ई डी और ई एन। तो सबसे पहले बात करेंगे, मैंने यहाँ पर टेबल ड्रॉ कर दिया है। ई टी, ई का साउंड होगा, हमने फोनिक साउंड में ई का साउंड पढ़ा था। ई का साउंड क्या था? ए। ई का साउंड क्या था? ए। और ई का क्या होता है? ए। देखिए थोड़ा डिफरेंस यहाँ पर आपको मालूम पड़ेगा। ई का साउंड होगा ए और ए का साउंड था ए, जैसे कि के और ये था कै। शायद आपको यहाँ पर कन्फ्यूज़न हो क्योंकि दोनों ही आप सब सेम लगता है, ए और ए, लेकिन यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा कि ये है के और कै में जो फ़र्क है वही फ़र्क आपका ई, ए और ए में है। तो ये जो साउंड आपका है वो ए साउंड है, लाइक के, और ए साउंड हमने ए में कंप्लीट किया था ए के लेसन्स में। तो ये आपका है ए, ई, ए और टी का साउंड ट। तो क्या हुआ ये? एट। क्या हुआ? एट। एट नहीं होगा, एट हमारा 80 अगर होगा तो एट होगा। हमने ए फैमिली में 80 के बारे में पढ़ा था, रीड किया था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा फर्स्ट है जे ई टी, जे प्लस ई टी, जेट। जे का साउंड क्या होगा? ज, जेट। और अगला है एन ई टी, न, एट, नेट। अगला है प, एट, पेट। प, एट, पेट। अगला है व, एट, वेट। अगला है स, एट, सेट। अगला है ल, एट, लेट। लास्ट हमारा है म, एट, मेट। एम का साउंड म हमने सीख लिया है फोनिक्स के लेसन में। एल का साउंड होगा ल, एस का साउंड होगा स, डब्ल्यू का साउंड होगा व। तो एक बार फिर देख लेते हैं। ज, एट, जेट, न, एट, नेट, प, एट, पेट, व, एट, वेट, स, एट, सेट, ल, एट, लेट, म, एट, मेट। एक और चीज़ यहाँ पर ध्यान देने के लिए ज़रूरी है, जो कि हमें यहाँ ध्यान देना है एंड में। एंड में आपको साउंड तेज नहीं बोलना है। जेट, नेट, पेट, ये रॉन्ग होगा। सेम जैसा कि मैंने आपको बताया है पहले भी कि आपको एंड का साउंड है उसे आपको अंदर रखना है। जेट, जब ट बोलोगे तो आपका टंग ऊपर की तरफ होगा। जेट, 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 नेट, पेट, वेट, सेट, लेट, मेट। तो दोस्तों, आपको हमारा अगला साउंड जो है ई डी, ई डी का साउंड देख लेते हैं। इसके पहले हम ये जो है कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है। जेट, नेट, पेट, वेट, सेट, लेट एंड मेट। दोस्तों, एक मिस्टेक यहाँ पर है, मैंने यहाँ पर बाय मिस्टेक ए कर दिया है, जो कि रॉन्ग है। मैंने आपको यहाँ पर एक भी एक्सप्लेन किया था, उसी तरह से यहाँ पर ये ए होगा। ए ट क्या बनेगा? एट। अगला हमारा है ई डी, एड। ई का साउंड होगा, ई का साउंड होगा ए और डी का साउंड होगा ड। ये साउंड होगा आपका ड, एड। आपको ड पूरा नहीं पढ़ना है, जैसा कि मैंने आपको बताया था अभी भी कुछ देर पहले अभी एक्सप्लेन किया था मैंने। क्या बोलना है आपको? इसे ऐड। क्या बोलना है? ऐड। ऐड नहीं, ऐड। तो एग्जाम्पल हम देख लेते हैं यहाँ पर चार्ट के अंदर। फर्स्ट हमारा है बी ई डी, ब, एड, बेड, बेड, रेड, टेड, एड। साउंड कैसे बोलना है आपको? ब, एड, बेड, ब, एड,
एड मीन्स ब एड, ड जब बोलना है तो टंग आपका टच ऊपर होगा, बेड एड, तो ब एड बेड, ब एड बेड। अगला है र एड रेड, अगला है ट एड टेड, और लास्ट हमारा होगा फ एड फेड, फ ट र ब। एक बार फिर देख लेते हैं, ब एड बेड, बेड नहीं बेड नहीं, बेड रॉन्ग, बेड। अगला है रेड, आर र एड रेड, ट एड टेड, फ एड फेड। तो हमने कंप्लीट कर लिया हमारा सेकंड भी ईडी। अब हमारा आखिरी लास्ट जो है ई एन, ई का साउंड होगा ए और एन का साउंड होगा न, और ये होगा आपका एन। सेम इसे भी आपको प्रोनाउंस कैसे करना है, एन, एन रॉन्ग होगा, न जब बोलेंगे आप तो एन, न बोलने पर आपका टंग जो है टच होना चाहिए ऊपर, एन एन एन, ब एन बैन, ब एन बैन, ड एन डैन, ड एन डैन, ह एन हैन, म एन मैन, प एन पैन, ट एन टेन, य एन येन, जेड एन जैन, जेन नहीं बोलना है, रॉन्ग होगा, आपको जेन नहीं प्रोनाउंस करना है। हमने फोनिक साउंड में इसके बारे में अच्छे से समझा था कि जेड बोलना है, जेड नहीं, जेड नहीं, ये जेन, यहाँ पे एक डॉट होगा, जेन। तो फ्रेंड्स फर्स्ट हमारा है ब एन बैन, ड एन डैन, ह एन हैन, म एन मैन, प एन पैन, ट एन टेन, य एन येन, जेड एन ज़ैन। क्या है ये, ज, ज नहीं ज, जेड एन ज एन जैन। तो फ्रेंड्स एक बार फिर देख लेते हैं, ब एन बैन, ड एन डैन, ह एन हैन, म एन मैन, प एन पैन, ट एन टैन, य एन येन, जेड एन जैन। तो फ्रेंड ने एग्जाम्पल्स बोर्ड पे लिख दिए हैं, चलिए देख लेते हैं एग्जाम्पल्स। फर्स्ट एग्जाम्पल आपका है जेड वेट, जेड वेट, अ जेड इज वेट, अ जेड इज वेट। सेकेंड है आपका रेड बेड, रेड बेड, अ रेड बेड। थर्ड आपका है लेट सेट एंड नेट, लेट सेट नेट, लेट सेट अ नेट, लेट सेट अ नेट। आप लोग ध्यान दीजिए कि मैं किस तरह से रीड कर रहा हूँ, आपको साउंड किस तरह से करना है, प्रोनाउंस किस तरह से करना है। लेट सेट और नेट ऐसा नहीं पढ़ना है, लेट सेट अ नेट, इस तरह से आपको प्रोनाउंस करना है। फोर्थ है मेट पेट, आई मेट अ पेट, आई मेट अ पेट। फोर्थ हो गया आपका फिफ्थ हैन डैन, हैन डैन, अ हैन इन अ डैन, अ हैन इन अ डैन। सिक्स्थ आपका है टेन मैन डैन, टेन मैन डैन, टेन मैन इन अ डैन, टेन मैन इन अ डैन। सेवेंथ आपका है पेन टेन येन,
क्या है ये? पेन, 10 येन। पेन इज ऑफ 10 येन। पेन इज ऑफ 10 येन। आपका आखिरी एग्जाम्पल है 10 men fed pet। 10 men fed pet। 10 men fed pet। तो दोस्तों हमने कंप्लीट कर लिया आज का हमारा लेसन। थैंक यू वेरी मच दोस्तों वीडियो को देखने के लिए, और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।